नमस्कार दोस्तों, मेरे इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप आइडिया का सिम इस्तेमाल कर रहे हैं, आइडिया यानी वोडाफोन आइडिया VI का सिम इस्तेमाल कर रहे हैं और आपकी आइडिया की सिम में या VI वोडाफोन की सिम में आइडिया पावर करके मैसेज आते हैं, आपके मोबाइल की स्क्रीन में ओपन होके आते हैं, तो उन्हें आइडिया पावर करके जो मैसेज आते हैं उन्हें आप किस तरह से बंद कर सकते हैं, उन्हें किस तरह से बंद करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसके लिए दोस्तों हम आपको एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही शानदार तरीका बताने जा रहे हैं। तो आपको अपने स्मार्टफोन, एंड्रॉयड फ़ोन या आपके पास कोई भी कीपैड फ़ोन हो, तो आपको सिंपली वहाँ पे टूल किट का एक ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके मोबाइल में टूल किट का ऑप्शन नहीं है तो आपके सिम में टूल किट से बाहर कहीं पे भी आपको ये वाला ऑप्शन देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा, टूल्स वाला ऑप्शन। आपके मोबाइल में एक फोल्डर बना होगा देखिए टूल्स का। अगर आपके मोबाइल में टूल्स वाला फोल्डर नहीं होगा तो आपको देखिए ये सिम टूल किट वाला ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपली सिम टूल किट वाले ऑप्शन पे चले जाना है। ये दोस्तों ये ऑप्शन आपके मोबाइल के फ्रंट में जो एप्लीकेशन देखते हैं उन्हीं में होगा। और अगर आपके पास कीपैड का फ़ोन है तो कीपैड फ़ोन में आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे, वहाँ पे आपको एक टूल्स का ऑप्शन मिलेगा और जैसे टूल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको आपके मोबाइल में देखिए इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पे देखिए आपको सबसे नीचे जाना है। सबसे नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको एक आइडिया फ्लैश करके एक यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सिंपली इस आइडिया फ्लैश वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे आप आइडिया फ्लैश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक्टिवेशन सर्विस इन्फॉर्मेशन वाई टॉपिक ऑडियो अलर्ट, सबसे पहले आपको इस ऑडियो अलर्ट में क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसको डीएक्टिवेट करना है। इसको यहाँ से आपको डीएक्टिवेट कर देना है। इस तरह से एक बार और आपको इसको डीएक्टिवेट कर देना है। आपका ये जो आइडिया पावर है, ये यहाँ से एक आइडिया पावर का जो ऑडियो आता था, आइडिया पावर का जब मैसेज आपके मोबाइल में आता है उसमें एक ऑडियो आता है, टू या ऐसे कोई अजीब प्रकार की आवाज़ आती थी, वो वॉइस यहाँ से बंद हो जाएगी। अब आपको ये जो आइडिया पावर मैसेज आते हैं इन्हें किस तरह से बंद करना है, तो इसके लिए सिंपली आपको ये ऊपर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। देखिए एक्टिवेशन वाला जो ऑप्शन है इसको आपको एक सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे आप जाने के बाद देखिए एक्टिवेट डीएक्टिवेट सो मैसेज का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपली डीएक्टिवेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए लिख के आ रहा प्रेस ओके टू कंटिन्यू द डीएक्टिवेशन प्रोसेस, यहाँ पे आपको ओके कर देना है। जैसे आप ओके करेंगे तो ओके करने के बाद आपके मोबाइल का जो ये आइडिया पावर करके जो मैसेज आ रहे थे, ये आपके सिम के ये जो आइडिया पावर मैसेज थे वो कुछ समय बाद बंद हो गए। तुरंत बंद नहीं होते दोस्तों, इसमें 4 से 8 घंटे का टाइम लगता है। आपके मोबाइल में 4 घंटे के बाद या 8 घंटे के बाद आपके मोबाइल में ये आइडिया पावर करके जो मैसेज आ रहे थे, आपके मोबाइल में जो एक वॉइस आवाज़ आती थी, स्क्रीन में साउंड का एक निशान आता था, इसके बाद आपका जो आइडिया पावर मैसेज आता था वो यहाँ से बंद हो